सदन में सम्राट चौधरी पर आई एक ऐसी बात कि भड़क उठा सदन में उनका गुस्सा। कहा कि माफियाओं पर चलता रहेगा बुलडोजर, कोई बचा नहीं पाएगा। सम्राट ने क्यों कहा मेरा नाम सम्राट है बुलडोजर नहीं? किसने भड़काई थी आग? कानून व्यवस्था पर बोली ऐसी बात, माफियाओं के भी कांपने लगे हैं पैर। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को तो आपने गुस्सा करते देखा होगा। उन्होंने सदन में कहा था कि माफिया को मिट्टी में मिला दूंगा। क्या कुछ उसके बाद हुआ आपको पता है। मगर अब योगी आदित्यनाथ की ही तरह सम्राट चौधरी भी फुल एक्शन मोड में आ चुके हैं। लगातार कहा जा रहा था कि गलत तरीके से बुलडोजर चलाया जा रहा है, गरीबों के ऊपर बुलडोजर दौड़ाया जा रहा है। सम्राट चौधरी सब कुछ बहुत ध्यान से सुन रहे थे, पूरा हिसाब किताब निकाल रहे थे। और अब जब उन्होंने सदन में अपनी आवाज को बुलंद किया तो हर कोई देखकर दंग रह गया। सम्राट चौधरी ने क्यों कहा कि मेरा नाम सम्राट है बुलडोजर नहीं? क्यों उनका गुस्सा भड़क उठा? क्या कुछ उन्होंने कहा, चलिए सब कुछ आपको बताते हैं। सम्राट चौधरी को जब से बिहार का गृह विभाग दिया गया है तब से वो ताबड़तोड़ एक्शन ले रहे हैं। बिहार चुनाव 2025 में एनडीए की जबरदस्त जीत के बाद नीतीश कुमार की सरकार बनी तो सम्राट चौधरी को डिप्टी सीएम बनाया गया और गृह विभाग का जिम्मा सौंपा गया। ये पहली बार था जब बिहार में किसी डिप्टी सीएम को गृह विभाग अकेले मिला। फिर क्या था, सम्राट ने कहा बुलडोजर तैयार है। उन्होंने 400 माफिया सरगनाओं की लिस्ट तैयार कर ली। रेत माफिया, शराब माफिया, जमीन कब्जा करने वाले, सबके पैर कांपने लगे। जरा सोचिए बिहार में पहले क्या हाल था, लेकिन अब सुशासन का दौर है। सम्राट चौधरी ने कहा कि रोड साइड रोमियो पर सख्ती, लड़कियों की सुरक्षा के लिए स्पेशल फोर्स, जेल में टाइट सिक्योरिटी, सब कुछ होगा। मगर विपक्ष को ये सब कुछ चुभ रहा है। आरजेडी, सीपीआई, एमएल वाले चिल्ला रहे हैं कि गरीबों पर अत्याचार हो रही है और ऊपर से मीडिया ने सम्राट को बुलडोजर बाबा बुलाना शुरू कर दिया। फिर क्या था, बिहार विधानसभा के शीतकालीन सत्र में धमाल मच गया। पूरे दिन बुलडोजर की ही गूंज सुनाई दी। आरजेडी के मुख्य सचेतक कुमार सर्वजीत ने सदन में तंज कसा, सरकार गरीबों पर बुलडोजर चला रही है। सम्राट जी का नाम माँ बाप ने सम्राट रखा, बड़ा पद मिला, लेकिन मीडिया उन्हें बुलडोजर बाबा बुला रही है। सहरसा के विधायक आईपी गुप्ता बोले, सम्राट जी सम्राट बुलडोजर नहीं, स्मार्ट बुलडोजर चलाएं, मानवीय पक्ष का ध्यान रखें। ये सब सुनकर सम्राट चौधरी का दिल दर्द से फूट पड़ा। उन्होंने कह दिया कि मेरा नाम सम्राट चौधरी है, ना कि बुलडोजर। लेकिन जो लोग सोच रहे हैं कि उनके बोलने से बुलडोजर की रफ्तार कम हो जाएगी, वो बड़ी गलतफहमी में है। इस दौरान देखा गया कि सम्राट चौधरी काफी गुस्से में नजर आए। उन्होंने कहा कि माफिया और गलत लोगों के ऊपर बुलडोजर चलता रहेगा, हमेशा चलता रहेगा, कोई रोक नहीं पाएगा। उन्होंने कहा कि गरीबों के साथ गलत नहीं किया जा रहा है, जो एक्शन हो रहा है वो कोर्ट के आदेश के बाद हो रहा है। बिहार में कानून का राज है, ना कि किसी की मनमर्जी चल रही है। इसके बाद सदन में सन्नाटा पसर गया। कुल मिलाकर सम्राट चौधरी का ये बयान बिहार की राजनीति में भूचाल ला गया। मेरा नाम सम्राट है बुलडोजर नहीं। दोस्तों ये लाइन तो हेडलाइन बन गई। विपक्ष को करारा जवाब मिल चुका है, लेकिन जिस तरीके से सम्राट चौधरी ने अपनी बातों को रखा, साथ ही इशारा किया कि वो थामने वाले नहीं है, वो बता रहा है कि बिहार में आगे खेला होगा। बुलडोजर चल रहा था और चलता रहेगा। नव भारत के लिए आशीष शुक्ला की रिपोर्ट।